रे बिलरवा हट, हमरा सूते दे। नहीं नहीं, 2 थप्पड़ देंगे कि मुंह लाल हो जाएगा, समझा? हम नहीं हटेंगे। ओह देख, मजाक न कर, बहुत जोर का नींद लगा हुआ है, मार मुड़ देंगे कि ठीक हो जाएगा, समझा? चल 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 साइड हो। मम्मी। अरे साला, ए बाबू रे प्लीज साइड हो जाना, लॉलीपॉप खिलाएंगे पक्का। ठीक है, लेकिन हम 2 को खाएंगे। अरे 2 को छोड़ो, हम तुमको 4 को लॉलीपॉप खिलाएंगे, ठीक ना? ठीक है। चल चल अब जल्दी साइड हो, हमको सुतना है। ठीक है, सो जाओ। 4 को लॉलीपॉप जियो, आज तो मजा आ जाए।